किसी को अंग्रेजी आए या ना आए, लेकिन आजकल हमारे देश में अंग्रेजी बोलने का चलन हो गया है। जिसको देखो अंग्रेजी बोलना चाहता है। अरे भाई, अंग्रेजी बोलना अच्छी बात है, लेकिन सब कुछ ही अंग्रेजी को मान लेना ये गलत बात है। अंग्रेजी के चक्कर में खुद की मातृभाषा मदर टंग को भूल जाना ये गलत बात है। हाल ये हो गया है कि हिंदी बोलने वालों को कुछ समझा ही नहीं जाता है। अंग्रेजी नहीं आती तो उसे जेंटलमैन नहीं समझा जाता है। अंग्रेजी का भूत सर पे इस कदर हावी हो गया है कि वो वाटर कहते कहते प्यासा मर गया और पानी नजदीक में रखा था। मैंने कुछ लाइंस लिखी हैं, पेश कर रहा हूं। हर जगह अंग्रेजी में गिटर पिटर हो रही है, हर जगह अंग्रेजी में गिटर पिटर हो रही है, आज हिंदी रो रही है। आजकल वो हिंदी बोलने में शर्माने लगे हैं, आजकल वो हिंदी बोलने में शर्माने लगे हैं, हिंदी का कोई अक्षर सामने आने पर घबराने लगे हैं। अपने ही देश में उसके साथ ये क्या दशा हो रही है, आज हिंदी रो रही है। मत भूल कि तूने अपनी जुबान से जो पहला शब्द माँ बोला था वो हिंदी का था। मत भूल चोट लगने पर जो आह होती थी वो भी हिंदी का ही शब्द था। आज मम्मा और ओएमजी हो रही है, आज मम्मा और ओएमजी हो रही है, आज हिंदी रो रही है। कहाँ गई वो प्रेमचंद की कहानियां, कहाँ गई वो बचपन की मासूम शैतानियां, कहाँ गई वो नानी दादी की कथाएं, कहाँ गई वो शूर वीरों की गाथाएं। पराई भाषा अंग्रेजी आज अपनी हिंदी को डुबो रही है, पराई भाषा अंग्रेजी आज अपनी हिंदी को डुबो रही है, आज हिंदी रो रही है। प्रेमचंद, महादेवी वर्मा, निराला जी आज होते तो बहुत रोते, क्यों वो लिखते आराम से सोते। चाचा चौधरी, साबू, चंपक, नंदन, बालहंस कुछ भी नजर नहीं आता, हाय टूट गया मेरा अपनी ही जड़ों से नाता। पहचान ये अपनी खो रही है, पहचान ये अपनी खो रही है, आज हिंदी रो रही है। देखो तुम अंग्रेजी बोलो पर हिंदी को मत भुलाओ, देखो तुम अंग्रेजी बोलो पर हिंदी को मत भुलाओ, ये अपनी माँ जैसी है इसको मत रुलाओ। हिंदी से मत भागो, खुद को इससे मत छुपाओ, बहुत हो गया है प्लीज इसको मत सताओ। अब सुधीरा की कविता समाप्त हो रही है, अब सुधीरा की कविता समाप्त हो रही है, आज हिंदी रो रही है। एक शेर हमारी मातृभाषा हिंदी के नाम। जय हिंदी, जय भारत।